हेलो माय डियर स्टूडेंट, आर्टिकल का थर्ड क्लास में आपका स्वागत है। ठीक है, आर्टिकल का थर्ड क्लास में आपका स्वागत है और हम लोग थर्ड क्लास में यूज ऑफ ए एन पढ़ेंगे। ए एन को इनडेफिनिट आर्टिकल कहते हैं, ये हम फर्स्ट क्लास में बता चुके हैं। ठीक है, ए एन का यूज तो आप लोग सुन के बहुत कोई अगर वीडियो को देख रहा होगा तो उनको लग रहा होगा कि क्या बता रहे हैं, बचपन में सीखते आ रहे हैं, बचपन में जैसे सीखते आए हैं ना, क्या वोवेल साउंड ए ई आई ओ यू, ये वोवेल साउंड है कि वोवेल साउंड से पहले एन का यूज होता है और कॉन्सोनेंट साउंड के पहले सी डी एफ, ठीक है, ईटीसी, ये आपका इसके बीच में ए का यूज होता है। यही पढ़ते आ रहे हैं ना आप लोग, जैसे कि एन एप्पल, ये पढ़ते आए होंगे। ए कैट, ये पढ़ते आएंगे, ये सही है। ठीक है, लेकिन अब क्या हम पढ़ाएंगे कि सबसे पहले कि वोवेल कितने होते हैं, वोवेल 5 कॉन्सोनेंट 21। लेकिन आपको बता दें वोवेल साउंड जो है ये गलत है, बचपन में पढ़ाया जरूर जाता है लेकिन वास्तव में ये गलत है। 5 नहीं होते वोवेल साउंड और कॉन्सोनेंट साउंड। ठीक है, ये 5 नहीं होते हैं और ये भी आपका कॉन्सोनेंट जो है वो 21 नहीं होते हैं। तो सर जी ये कितना होते हैं, तो मैं आपको बता दूं वोवेल साउंड जो है वो आपका होते हैं कितना, वोवेल जो होते हैं वो 20 होते हैं और कॉन्सोनेंट जो होते हैं वो 24 साउंड होते हैं। ठीक है, आप देख सकते हैं वहां। तो सिंपल सी बात ये है, ये 20 ये 24 आप वहां से लिख ले। ठीक है, अगर नहीं पता है तो समझिए। आगे अगर हम बात करते हैं अब यूज का, ठीक है, और यही 20 और 24 के आधार पे हम लोग वोवेल्स का यूज करते हैं। लेकिन बात ये है सर जी, ठीक है, कि ये याद करना पड़ेगा, लेकिन हम आपको सिंपल तरीका बताते हैं जिससे आप ए और एन का सही यूज कर पाइएगा। ठीक है, तो सिंपल तरीका हम लोग चलते हैं। जैसे उच्चारण के आधार पे, उच्चारण के आधार पे, ठीक है, उच्चारण में स्वर व्यंजन, ठीक है, स्वर में आपका आ आता है, ठीक है, और व्यंजन में आपका का खा, ठीक है, ये सारे आते हैं। तो जिसका उच्चारण में स्वर आता उसमें ए एन का यूज करेंगे, ठीक है, ए एन का यूज करेंगे, और जिसका उच्चारण में, ठीक है, कॉन्सोनेंट आता हो उसमें ए का यूज करेंगे। फॉर एग्जांपल हम आपको बताते करते हैं आवर, HOUR, इसको हिंदी में आवर पढ़ते हैं, आवर, ठीक है, इसलिए हिंदी में क्या आ रहा है, आ रहा है, तो सिंपल सी बात है ए एन यूज होगा। अगर एम में, एम ए, एम में एम ऐसे लिखाता है, ठीक है, इसलिए भी यहां क्या होगा, यूज एन का यूज होगा सिंपल सी भाषा में। अब जैसे यहां पे लेते हैं एग्जाम्पल, यूनिवर्सिटी, ठीक है, यूनिवर्सिटी, यू इससे आ रहा है यानी व्यंजन है, हालांकि ये वोवेल है, ठीक है, तो यहां पे क्या होगा, सिंपल सा ए, ठीक है, 1 रुपीज, 1 रूपी, 1 रुपीज, तो यहां पे क्या होगा 1, हालांकि ये वोवेल है लेकिन ए का 1 ऐसे लिखा है, ठीक है। तो सिंपल सा लैंग्वेज पे आप समझ सकते हैं। एक भाषा में मैं आपको समझा दूं कि हिंदी के उच्चारण में जहां पे आपको
आ यानी स्वर आता हो हिंदी के उच्चारण में, ठीक है, इंग्लिश आप बोल रहे हैं लेकिन उच्चारण में हिंदी का स्वर आता हो, वहां ए एन का यूज करते हैं, और जहां व्यंजन आता हो वहां ए का यूज करते हैं। हमारा ये वॉयल साउंड से कोई मतलब नहीं है, कोई लेना देना नहीं, बल्कि हमारा हिंदी का वॉयल और कॉन्सोनेंट से मतलब है उच्चारण में, ठीक है। तो ये था आपका यूज ऑफ ए एन। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा, ठीक है। जय हिंद।